हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरीडे न्यू में। दोस्तों, रेलवे एएलपी और टेक्नीशियन के 10 अगस्त के जो फर्स्ट शिफ्ट के कुछ बचे हुए प्रश्न थे उनको हम लोग चलिए डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को दबा दें ताकि आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न जो पूछा गया था वो था कि चांद पर बम फटने के बाद पृथ्वी पर कब सुनाई देगी। तो ऐसा प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों, आप लोग देख लीजिएगा। दूसरा प्रश्न था आवर्त सारणी से 2 प्रश्न पूछे गए, यानी कि पीरियोडिक टेबल से मैंने पहले भी बताया कि 2 प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो पीरियोडिक टेबल को अच्छे से स्टडी करके जाइए आप लोग। एक से 2 प्रश्न पूछे ही जा रहे हैं, तो अच्छे से इसको स्टडी कर लीजिए। तीसरा प्रश्न था हीलियम से 1 प्रश्न पूछा गया। चौथा प्रश्न जो था वो रीजनिंग से था, और रीजनिंग से जो कि फिगर बेस्ड आ रहा है, आपका स्क्वायर को काउंटिंग करने के लिए आ रहा है, ट्रेंगल को काउंटिंग करने के लिए आ रहा है। तो ऐसा आप लोग देख के जाइएगा। फिर था 5वां प्रश्न, मेंडलीव आवर्त सारणी का पहला एलिमेंट क्या है। तो हाइड्रोजन है, सबको मालूम है। तो ऐसा प्रश्न पूछा गया है। फिर पूछा गया है कॉपर Cu का एटॉमिक नंबर क्या है। तो कॉपर का एटॉमिक नंबर है, ऐसा पूछा जा रहा है। फिर 7वां है विटामिन सी का केमिकल नेम क्या है। एस्कॉर्बिक एसिड नाम है इसका, तो ये भी पूछा गया है ऐसा। तो विटामिन से वसा से फैट से प्रोटीन से सब आप देख जाइए। डिजीज से ये सब बहुत ही हाई फ्रिक्वेंसी रेटेड क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं ये सब। इसके आगे पूछा गया था पीएच वैल्यू पे प्रश्न था, कल भी पीएच वैल्यू पे प्रश्न पूछा गया था। फिर 9वां प्रश्न था रक्त का थक्का किससे बनता है। कल भी रक्त से 2 प्रश्न आए थे, 2 शिफ्ट में, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में। इससे आज भी पूछा गया है रक्त से प्रश्न, तो आप लोग देख जाइए इसको। फिर 10वां था किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है। तो इसका हो जाएगा सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। तो ऐसा भी प्रश्न पूछा जा रहा है। ये था जनरल साइंस के कुछ प्रश्न आपके साथ जो लाया हूँ। तो एक अनुरोध उन लोगों से है जो जल्द से जल्द एग्जाम हॉल से निकलते हैं, तुरंत अपना क्वेश्चन जो भी टाइम मिले तो तुरंत अपना क्वेश्चन टेलीग्राम ग्रुप पे ऐड करें, ताकि दूसरों भाइयों के लिए मैं वीडियो बना सकूं और उनको कुछ हेल्प मिल सके। तो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके जुड़ जाए हमारे साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।